दोस्तों आज हमारे पास एक चाइना का टीवी है जी। इसमें फॉल्ट ये है कि इसकी लाइट बहुत डिम नज़र आ रही है और कलर भी नहीं आ रहा है। ये आप देख सकते हैं, कलर जैसे फुल भी करते जाए तब भी ये कलर इसके शो नहीं हो रहे और लाइट भी इसकी बहुत कम है। ये आप देख रहे हैं, लाइट जितनी भी रोशन करते जाए ये उस वक्त उस कंडीशन में नहीं आता जो इसकी आनी चाहिए। ठीक है जी, मेरा नाम अल्ताफ़ है, मेरे चैनल का नाम है स्टार अल्ताफ़। सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को दबा दें। अब हम इसको चेक करते हैं। ये कलर भी आप देख लें फुल है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद बिल्कुल मध्यम से कलर है। टोटल लाइट मध्यम है, इसमें कंट्रास्ट नहीं है। जैसे चमक होती है तस्वीर में वो चमक नहीं है। अब इसको मैं ओपन करके चेक करता हूँ इसमें क्या फॉल्ट है। ये अब आप देख सकते हैं, मैंने टीवी को खोल लिया है। ठीक है जी, इसके आईसी की साइड पे मुझे हल्का सा कार्बन नज़र आ रहा है। मैं उसको पहले डिस्चार्ज करता हूँ, उसके बाद चेक करते हैं क्या हमारा हो सकता है इससे ही फॉल्ट दूर हो जाए। अगर ना हो तो फिर आगे चेक करते हैं इससे क्या फॉल्ट है इसमें। अब मैं इसको चेक करता हूँ क्या हो सकता है हमारा इससे फॉल्ट दूर हो जाए। ये अब आप देख सकते हैं हमारे कलर वगैरह सब कुछ टाइट हो चुका है, बिल्कुल फिट है। अब वो जो मैंने एडजस्ट किए थे 99 पे 73 वो सब वहीं पे खड़े हैं। और ये अब कलर भी आप देख सकते हैं, नज़र आ रहा है जी। अब इसके ये ब्राइट कंट्रास्ट भी वर्क सही करने लगी है, पहले ये नहीं काम कर रही थी। अब ये कलर भी कम हो रहे हैं। पहले ये मैंने मुकम्मल कलर 99 पे किए थे, तब ये बिल्कुल हल्के से कलर नज़र आ रहे थे। अब ये कलर बिल्कुल ठीक है। ये जो हमारा फॉल्ट था ये सिर्फ कार्बन का था, हल्का सा कार्बन मुझे महसूस हुआ इसमें कार्बन है। मैंने आपके सामने ये उपराड मारा है इसके आईसी के ऊपर और हमारा ये कार्बन की वजह से ये फॉल्ट दूर हो चुका है। कोई चीज़ भी नहीं चेंज करनी पड़ी। ये दोनों तरफ से जो कार्बन निकाला था ये ऐसे करने से ठीक है जी। इससे आप दोबारा ये इसका काम कर देंगे ताकि इसको ये इस पर मार्कर लगा दें ऐसे। अगर ये आप मार्कर लगा देंगे तो उसका ये फ़ायदा होगा, दोबारा ये कार्बन नहीं बनेगा। ये जो अब मैंने किया है ना, इसका दोबारा बनने का कोई चांस नहीं होगा इंशाअल्लाह। इससे बेहतर ये दोबारा आप कार्बन इस पर के ऊपर मार्कर ज़रूर लगाना। ठीक है जी, ये आप देख लें मार्कर मैंने लगा दिया दोनों तरफ, इधर भी और इधर भी। ये मैं 2408 पर भी लगाने लगा हूँ। ये अक्सर कार्बन इसलिए बनता है जिन इलाकों के नज़दीक सेम का इलाका होता है, उनके लिए जो सेम की जो गंदगी होती है ना वो कार्बन छोड़ जाती है, नमी हवा में आती है, उसकी बिना पर ये फॉल्ट आते हैं। जितने भी ये फॉल्ट आते हैं ये मैंने ताकीद की है, जिनके इलाके सेम के नज़दीक होते हैं उनके ये टीवी में ये अक्सर ज़्यादा फॉल्ट आते हैं। ये अब आप देख सकते हैं मैं हमारा टीवी मुकम्मल तौर पर ठीक हो चुका है और मैंने ये फिटिंग भी कर दिया। यही कार्बन का फॉल्ट था और कोई फॉल्ट नहीं था। इस कार्बन की वजह से लाइट भी मध्यम थी और कलर भी नहीं थे। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा जी। अल्लाह हाफिज़।